हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल पीके कैटेगरी। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आने वाले एग्ज़ाम की बेटर तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। देखिए फ्रेंड, इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय मीरपुर रेवाड़ी की वेबसाइट पर हम आ चुके हैं। तो इस विश्वविद्यालय इंदिरा गांधी मीरपुर रेवाड़ी के द्वारा अभी 15 फरवरी और 16 फरवरी को एक टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया गया था। तरह तरह की पोस्टों के लिए ये टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया गया था, जिसमें आपकी क्लर्क, स्टोर कीपर, केयर टेकर, हॉस्टल केयर टेकर फीमेल एंड लैब टेक्नीशियन और आपकी ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर की पोस्ट थी। तो इन सभी पोस्ट के लिए आपका जो टाइपिंग टेस्ट है 15 और 16 फरवरी को इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय मीरपुर रेवाड़ी के द्वारा टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया गया था। यदि आपने भी इसका टाइपिंग टेस्ट दिया है और आपको इंतज़ार है इसके टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट का, तो आपके लिए इसके रिजल्ट से संबंधित एक बहुत बड़ी जो बिग अपडेट है फ्रेंड, वो मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ। और इसलिए हर वीडियो में आपको बार बार बोला जाता है कि आप अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर ले, जिससे आने वाली हर बिग अपडेट, हर न्यू अपडेट आप तक समय रहते पहुंच सके और आपसे मिस न हो। तो कैसे करना है आपको अपने टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट चेक, वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूं, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट चेक करने के लिए आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पर आना है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूं। तो जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर आएंगे तो ये जो आप देख सकते हैं रिक्वायरमेंट नोटिस, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे फ्रेंड, तो इस पर क्लिक करते ही ये आप देख सकते हैं रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट हेल्ड ऑन 15 फरवरी 2024 एंड 16 फरवरी 2024। ये आप पोस्ट देख सकते हैं जो मैंने अभी अभी आपको बताई है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हैं 57 यानी 57/2023 टू 73/2023। आइए करते हैं इसको डाउनलोड। तो जैसे ही आप इसको डाउनलोड करोगे फ्रेंड, तो जैसे ही आप इसको डाउनलोड करोगे तो ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं द कट ऑफ स्पीड फॉर द पोस्ट ऑफ क्लर्क इज 35। तो 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी वैसे भी जो है क्लर्क में मांग रखी थी एडवर्टाइजमेंट में इंग्लिश की। और यदि आप हिंदी टाइपिंग जानते थे तो उसमें आपसे जो टाइपिंग स्पीड मांग रखी थी वो मांग रखी थी 30 वर्ड पर मिनट। लेकिन इंग्लिश में जो आपकी टाइपिंग की स्पीड मांगी गई थी वो 35 वर्ड पर मिनट स्पीड मांगी गई थी। स्टोर कीपर में ये आप देख सकते हैं, हॉस्टल केयर टेकर की आप देख सकते हैं, लैब टेक्नीशियन की देख सकते हैं, ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर की देख सकते हैं। अब कैसे करना है आपको अपना रिजल्ट चेक, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ आपका ये सीरियल वाइज नंबर है, ये रोल नंबर है और ये टाइपिंग स्पीड है। तो सभी कैंडिडेट का जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो आ चुका है, चाहे कोई कैंडिडेट फेल हुआ हो या फिर कोई कैंडिडेट पास हुआ हो, किस कैंडिडेट की कितनी टाइपिंग में स्पीड आई है, तो वो आप यहाँ चेक कर सकते हैं फ्रेंड। और इसका जो टाइपिंग टेस्ट है वो मैंने भी दिया था, मेरी कितनी स्पीड टाइपिंग टेस्ट में रही है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप ये मेरा रोल नंबर देख सकते हैं टाइपिंग के लिए। तो मैंने भी जो है इसका टाइपिंग टेस्ट दिया है, ये मेरा रोल नंबर है। तो ये आप देख सकते हैं अब मेरी कितनी इसमें टाइपिंग स्पीड रही है, क्या मेरा इसका रिजल्ट रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। तो 24990032 मेरा रोल नंबर है। अब हम देखते हैं कितनी हमारी स्पीड जो है इसमें आई है। तो ये मेरा रोल नंबर है फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। और कितनी मेरी टाइपिंग स्पीड रही है, तो ये मेरी टाइपिंग स्पीड जो है इसमें रही है 38.60। तो 38.60 जो है मेरी टाइपिंग स्पीड जो है अब की बार रही है। तो जैसी मेरी मेहनत थी टाइपिंग की वैसी ही मेरी स्पीड आई है फ्रेंड। और 130 सेकंड मिनट मेरी वहाँ ख़राब भी हो गई थी, क्योंकि जब मैं टाइपिंग
करने बैठा था, तो जब मैंने टाइपिंग स्टार्ट की थी तो जो वो कर्सर होता है वो कर्सर जो है एक्टिव नहीं था और मैंने टाइपिंग स्टार्ट कर दी थी। मैं ये सोच रहा था कि भाई साथ साथ टाइप हो रहा है, लेकिन मैंने नीचे नहीं देखा था, मैं सिर्फ ऊपर की तरफ देख रहा था, यानी जो पैराग्राफ है उसकी तरफ मेरी नज़र थी। लेकिन नीचे मैंने नहीं देखा कि भाई टाइप नहीं होने लग रहा, लेकिन जब मैंने नीचे देखा तो मैंने ये सोचा हाँ भाई ये क्या हो रहा है, तो देखा कि टाइप तो होने ही नहीं लग रहा है। तो इस कारण मेरी 1 मिनट जो है यानी 1 मिनट 30 सेकंड मेरी ख़राब हो चुकी थी और ओनली फॉर इसमें मुझे 10 मिनट का टाइम ही मुझे मिला था, सिर्फ 10 मिनट का टाइम मुझे मिला था। और मुझे क्यों, सभी को 10 मिनट का टाइम जो है टाइपिंग के लिए मिला था, यानी 10 मिनट्स टाइपिंग के लिए सभी को जो है मिली थी। लेकिन 1:30 यानी 1 मिनट 30 सेकंड मेरी ख़राब चली गई थी। लेकिन 1 मिनट 30 सेकंड मेरी ख़राब नहीं जाती तो मेरी जो टाइपिंग स्पीड थी तो वो 45 प्लस आपको देखने को मिलती। लेकिन अब जो टाइपिंग स्पीड आई है वो सिर्फ 38.60 मेरी स्पीड जो है वो रही है। तो फ्रेंड क्लर्क के लिए मैंने अप्लाई किया हुआ है, अब होगा हमारा एग्ज़ाम। और दोस्तों जिसका टाइपिंग टेस्ट क्लियर हुआ है उन सभी कैंडिडेट को मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेसन। और जिस कैंडिडेट का टाइपिंग टेस्ट क्लियर नहीं हुआ है तो आप दोबारा से अच्छे से टाइपिंग की तैयारी कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। और यदि आप अभी से प्रैक्टिस करोगे टाइपिंग में तो आगे आने वाला चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो वो आपका आसानी से क्रैक होगा, यानी टाइपिंग टेस्ट आपका आसानी से क्रैक होगा और अच्छी स्पीड के साथ क्रैक होगा। तो हमारी टाइपिंग स्पीड जो है अच्छी होनी चाहिए फ्रेंड, तभी जाके जो है हमारी जो स्पीड जो है वो अच्छी निकलती है, यानी प्रैक्टिस अच्छी होगी तो रिज़ल्ट भी अच्छा होगा। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड कब तक हो सकता है आपका एग्ज़ाम, इसके बारे में हम जो डिस्कशन करेंगे वो करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये था आपका रिज़ल्ट। तो यदि आपकी रिज़ल्ट से संबंधित कुछ क्वेरी है, कुछ आपको पूछना है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, आपके हर कमेंट का जवाब जो है समय रहते दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।